कौन सी ब्रा मांग रही हो? अरे बाबा, तो लड़कों को पता होना चाहिए ना कि लड़कियों की कितनी टाइप की ब्रा होती है। अब देखो, बैकलेस के नीचे अलग होती है, ऑफ शोल्डर के लिए अलग होती है, टी शर्ट के नीचे अलग होती है, ड्रेस के लिए अलग होती है कि नहीं? प्लीज, इनका काम क्या है? रोकना, होल्ड करना। तो पहनना कोई भी, क्या दिक्कत है? बात ये नहीं है कि काम उनका रोकने का है या नहीं, बात ये है कि वो विजिबल हो रही है कि नहीं। अब मैं बैकलेस के नीचे अगर टी शर्ट ब्रा पहनूंगी तो दिखेगी नहीं, ऑफ शोल्डर के ऊपर अगर स्ट्रैप वाली पहनूंगी तो दिखेगी नहीं, है कि नहीं? ठीक है, समझ गया। ये ब्रा सही है ना? तो इसको पहनो और बाहर आओ। और अगली बार जब नहाने जाओ ना तो अपनी ब्रा लेके जाना, ठीक है? जा रहा हूँ मैं। अरे कहाँ जा रहे हो? खाना खाने। अरे अब इसके नीचे का बॉटम कौन देगा? मैचिंग बॉटम। अगर एक सिंपल ब्रा इतने टाइप की थी तो ये मैचिंग बॉटम कितने टाइप के होंगे?